सो आज हम देखेंगे कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट्स फॉर टेनिस एल्बो। जिन लोगों को जस्ट कोहनी के पीछे स्पाइन पे दर्द होता है, वजन उठाने में दर्द होता है, सूजन बनी रहती है, उसका एक कारण टेनिस एल्बो हो सकता है। सो करेक्शन देखेंगे एक बार। यहाँ पे एक मसल होती है एक्सटेंसर कार्पे रेडियलर ब्रेविस, तो इसमें को हल्का सा फर्स्ट हमें रिलीज करना है। नाउ वी गो फॉर द करेक्शन। बॉडी को लूज छोड़ेंगे, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, गुड। एक बार और,